जब पूरी दुनिया बीमार पड़ रही थी, हॉस्पिटल्स भरे हुए थे, बॉर्डर्स बैंड हो चुके थे। उस शोर के बीच एक देश चुपचाप काम कर रहा था, इंडिया। वैक्सीन्स हो या लाइफ सेविंग मेडिसिन्स, दुनिया की आधी जरूरत यहीं से पूरी हुई। अफ्रीका हो, एशिया हो या यूरोप, लाखों जिंदगियां इंडियन लैब्स पर डिपेंडेंट थी। कोई हाइप नहीं, कोई शो ऑफ नहीं, बस फैक्ट्रीज दिन रात चलती रही। जब कुछ देश प्रॉफिट बचा रहे थे, इंडिया इंसानियत बचा रहा था। ये पावर नहीं है, ये जिम्मेदारी है। इंडिया, दुनिया की फार्मेसी जो चुपचाप काम करती है और जिंदगियां बचाती है।